हेलो गाइस, आई एम बैक एंड स्वागत है आप लोगों का फिर से एक ब्रांड न्यू वीडियो में। और अभी पबजी में माइक एंड साउंड ग्लिच काफ़ी ज़्यादा बंदों के साथ हो रहा है। और अभी देख सकते हो मेरा अभी माइक ऑन है एंड मेरे आवाज़ मेरे बंदों तक जा नहीं रहा है एंड मेरे बंदों का आवाज़ भी मेरे तक आ नहीं रहा है। तो अभी मेरे को ये कैसे पता चला, क्योंकि भाई आपका जो नंबर होता है, जो नेम होता है, नेम के साइड में आप लोग बात करोगे या आपका बंदा आपसे बात करेगा तो ब्लिंकिंग होगा। और अभी देख सकते हो इधर मेरे नाम की बाजू में कोई किसी तरह ब्लिंकिंग नहीं हो रहा है, तो मैं समझ गया कि भाई मेरा अभी पबजी साउंड ग्लिच है। तो अभी मैं इस वीडियो में आप लोगों को बताने वाला हूँ कि कैसे आप लोग ये वाला ग्लिच फिक्स कर सकते हो। एंड सिंपल सा तरीका है, आप लोगों को सिर्फ ये वाला ट्रिक फॉलो करना है और अब भी आपका पबजी ग्लिच ग्लिच आसानी से सॉल्व कर सकते हो। तो अभी आप लोगों को क्या करना है, सीधा आप लोगों को मोबाइल का होम स्क्रीन में आ जाना है। और गाइस, जैसे आप लोग अपने फ़ोन के होम स्क्रीन में आ जाओगे तो आ जाने के बाद आप लोगों को सिर्फ सेटिंग में जाना है। और सेटिंग में जाके आपको सिर्फ सर्च करना है प्राइवेट डीएनएस। प्राइवेट डीएनएस आ जाएगा और इधर क्लिक कर देना है। और नीचे से नीचे थोड़ा सा स्क्रीन को स्क्रॉल करना है। और स्क्रॉल करने के बाद इधर जो आपका प्राइवेट डीएनएस है, सबसे नीचे इधर प्राइवेट डीएनएस में आपको क्लिक करना है। और प्राइवेट डीएनएस में क्लिक करने के बाद इधर आप लोगों को तीन ऑप्शन आ जाएगा, एंड ऑफ ऑटो एंड डिजाइनेड प्राइवेट डीएनएस। तो आप लोगों को सिंपली क्या करना है, सबसे पहले आप लोगों को ऑटो करके एक बार चेक कर लेना है। और ऑटो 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 करके आप लोगों का मतलब माइक ग्लिच सॉल्व नहीं हुआ तो आप लोगों को इधर डिजाइनेड प्राइवेट डीएनएस में एक बार क्लिक करके इधर आप लोगों को लिखना है डीएनएस गूगल, डीएनएस डॉट गूगल। और इधर सिंपली आप लोगों को सेव कर लेना है। और सेव करने के बाद आप लोगों को क्या करना है, सीधा मतलब बैकग्राउंड से सब कुछ क्लियर कर देना है। और बैकग्राउंड से आप लोग जैसे क्लियर कर दोगे फिर से आप लोगों को एकदम एक बार पबजी ओपन कर लेना है। और गाइस, आप लोग देख सकते हो मैं आ चुका हूँ सीधा गेम के अंदर और मेरे नाम का बाजू में ब्लिंकिंग हो रहा है, यानी मेरा आवाज़ मेरे बंदों तक जा रहा है। और अभी मैं अपना बंदों का आवाज़ भी मैं सुन पा रहा हूँ, यानी मेरा प्रॉब्लम अभी सॉल्व हो चुका है। और आप लोगों का साथ भी ऐसा ही प्रॉब्लम हुआ है तो ये वाला ट्रिक फॉलो करो एंड प्रॉब्लम सॉल्व करो अपना। एंड जाओ जाके बातें करो अपने दोस्तों के साथ। और गाइज, ये वाला ट्रिक के लिए एक लाइक ठोकना मत भूलना। और गाइज, ऐसा ही प्रॉब्लम आपके दोस्तों के साथ भी हो रहा है तो अपने दोस्तों के साथ ये वाला वीडियो बहुत ही ज़्यादा शेयर कर दो। और भाई, चैनल पे नए हो तो भाई सब्सक्राइब मारो, भाई सब्सक्राइब मारो, क्योंकि अभी हम लोग 200 सब्सक्राइब कंप्लीट करने ही वाले हैं। तो जाओ जाके सब्सक्राइब मत भूल सब्सक्राइब कर दो। और सब्सक्राइब की बटन को भाई कहते एकदम पेल पेल के रख दो, भाई पेल के रख दो। और मैं मिलता हूँ किसी और वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।